अब दोस्तों जैसे कि मोल्ड को हमने पूरा अपोक्सी से भर दिया है, तो मैं अपोक्सी भरने से पहले आपको एक बात और बता देता हूँ। तो जैसे कि अपोक्सी मिक्स करने के बाद इसका वर्क टाइम जो होता है 90 मिनट का होता है, और हमें एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा लेयर इसकी 20 mm तक तैयार करनी है। तो आप इसको 4 बार में घेरेंगे 15-15 मिनट में 5-5 mm की लेयर बना के। इसका बेनिफिट ये होगा, इसमें जैसे बबल बनते हैं तो वो 5 mm की लेयर में ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएंगे, और जो उसके बाद में जो भी बबल बचते हैं उनको हम हॉट एयर गन की मदद से ख़त्म कर देंगे। और अपोक्सी के अंदर आप जो भी चीज़ लगाओगे इसमें वो सूखी होनी चाहिए पूरी तरह से, यानी कि गीली ना हो। अपोक्सी सुखाने के लिए आपको 12 घंटे का टाइम देना होगा, अगर सर्दी है तो 24 घंटे टाइम देना होगा।